अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप आप लोग अल्लाह की फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। व्यूअर्स, जैसे कि आपको पता है कि रमज़ान की आमद है और जब तक हमारे दस्तरखान पे दही बड़े, समोसे, पकौड़े, चना चाट या फ्रूट चाट ना हो तो हमारे दस्तरखान में रौनक नहीं आती। तो उसी के लिए आज हम बनाएंगे बिल्कुल परफेक्ट सॉफ्ट और फल्फी माशी दाल के बड़े की रेसिपी। ये इतने परफेक्ट बन के तैयार होंगे कि अगर आपने एक बार बना लिए तो फिर आप इसे हर बार इसी रेसिपी को फॉलो करके बनाना पसंद करेंगे। चलें स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने 1 कप, अगर ग्राम में देखी जाए तो ये 250 ग्राम है, माश की दाल ली थी और ओवरनाइट मैंने इसको भिगो दिया था। भीगने के बाद ये इस तरह से जो है ना बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है। आप अगर इसको 2 से 3 घंटे भी भिगो कर रखेंगे तो ये बिल्कुल इसी तरह सॉफ्ट हो जाएगी। अब हमें इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। उसके लिए मैंने ये ग्राइंडर जार लिया है, ये जिसमें हम जूस वगैरह निकालते हैं ना, ये वो वाला जार है। उसमें सारी दाल हम ऐड कर देंगे और इसके साथ ही हम इसके अंदर जो है वो बिल्कुल पेस्ट बनाने के लिए सिर्फ जो है ना इसके अंदर हाफ़ कप के करीब हम पानी ऐड करेंगे। बस अब हाफ़ कप पानी ऐड करके हमें इसका बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट बनाना है, इसको पतला बिल्कुल नहीं करना। और इसको आप ग्राइंडर को जो है पल्स मोड पर चलाइएगा और उसमें इसको फ़ाइन पेस्ट बना के रेडी कीजिएगा। ये इस तरह से देखिए मैंने बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट बना लिया। टेक्सचर देखें आप दाल का कितना सॉफ्ट फ्लफ़ी और बिल्कुल जो है हमारा फ़ाइन पेस्ट बन के तैयार हो गया है ये बिल्कुल। अभी हमें मज़ीद इसको जो है सॉफ्ट बनाना है, उसके लिए हम वर्क और करेंगे इसमें, जभी हमारे भल्ले जो है बिल्कुल फल्फी और जालीदार बनकर तैयार होंगे। अब ये देखें दाल इस तरह से बिल्कुल फ़ाइन पिस गई है, बिल्कुल पेस्ट बन गया है। इस तरह से हाथ में रख के लेकर आप चेक कर सकते हैं, इसमें दाना बिल्कुल भी नहीं आ रहा। अब इसके लिए हम सबसे पहले जो है इसके अंदर कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे, जिसमें 1 टेबल स्पून हम जो है इसके अंदर मैंने नमक ऐड किया है। उसके साथ ही हाफ़ टी स्पून इसमें अजवाइन ऐड करेंगे और इसमें 1 टीस्पून के करीब जो है ना ग्रेटेड की हुई अदरक ऐड करेंगे, क्योंकि माश की दाल चूँकि बादी होती है तो इसका बादीपन ख़त्म करने के लिए हमें जो है इसमें अजवाइन और अदरक का यूज़ करना होता है। अब हम एक हैंड विस्क लेंगे। ये हैंड विस्क की मदद से अब हम एक ही डायरेक्शन में हमें दाल को इतना फेंटना है कि ये बिल्कुल फल्फी हो जाए और दूसरा जो है जो दाल का कलर है वो बिल्कुल हल्का हो जाए। जब ये हम बहुत ज़्यादा इसको फेंटेंगे तो ये बिल्कुल हल्की हो जाएगी दाल और इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो जाएगा। ये इस तरह से हमें तकरीबन 10 से 12 मिनट आप इसको ज़रूर फेंटिएगा। अब ये देखें टेक्सचर अब दाल का इसके और इसके अंदर काफ़ी एयर भी डेवलप हो गई है, जिससे ये हमारे बिल्कुल पफ़ी से, फल्फ़ी से, सॉफ्ट और जालीदार से हमारे जो है बनकर तैयार होंगे। इसको चेक करने का ये तरीका ये है कि आप स्पून में थोड़ी-सी ये दाल का मिक्सचर लें और इसको पानी में इस तरह से जो है ना ऐड कर दें। जब ये ऊपर फ्लोटिंग करने लगेगी तो समझ लें ये बिल्कुल परफ़ेक्ट आपकी दाल जो है ना फिट कर तैयार हो गई है। ये बिल्कुल परफेक्ट दाल मेरी तैयार है। अब हम इसके जो है भल्ले बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने ये कफ़गीर ली है, जो घर में जो सालन बनाने वाला ये स्पून होता है, ये हर घर में मौजूद होता है, आप देख लें इसको। इस तरह से इसमें हम ऑयल ग्रीस कर लेंगे, अच्छी तरह से ऑयल लगाइएगा इसके अंदर और इसी तरह हाथों पे ऑयल लगा के इतना पोर्शन ले लें मिक्सचर का, जितना आपने जो है ना बड़े दही बड़े बनाने हैं। उसी हिसाब से जो है ना बड़े के हिसाब से आप इसमें पोर्शन डाल के और फिर इसी तरह आप जो है ऑयल के गरम करके उसी के अंदर ड्रॉप कर देंगे। तो ये ईज़िली ड्रॉप हो जाएगा फ़ौरन। जैसे-जैसे आप इसमें फ्राई करते जाएँ और इसी तरह इसके स्पून के अंदर बनाकर इसको और जो है ऑयल में ड्रॉप करते जाएँ। अब ये इस तरह से बिल्कुल रेडी हो जाएँगे। अब मैं चलिए इसको फ्राई करना स्टार्ट करती हूँ। इसके लिए मैंने ऑयल जो है स्लो मीडियम फ्लेम पे गरम कर लिया था। अच्छा, यहाँ पर आपको एक बात का ख़्याल रखना है कि ऑयल आपका ना बहुत ज़्यादा गर्म हो और ना बहुत ज़्यादा आपका जो है ना ठंडा होना चाहिए और इसे आप इस स्लो मीडियम फ्लेम पर इसको आपको फ्राई करना है। अगर आपने तेज़ फ्लेम पे किया तो ये जो है दाल जो है ना कच्ची रह जाएगी अंदर से, क्योंकि इसको दाल को पकने में टाइम लगता है और आपने स्लो पे किया तो फिर ये जो होगा इसके अंदर ऑयल भर जाएगा, बड़ों के अंदर ऑयल चला जाएगा जो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएँगे अंदर से। इसीलिए इसको हमें स्लो मीडियम फ्लेम पे इतनी देर तक फ्राई करना है कि ये जो है अच्छे से हमारे जो है बिल्कुल कुक होकर फ्राई होकर तैयार हो जाएँ। अब ये देखिए मैंने सारे ऐड कर दिए थे और किस तरह से देखें ये फूल कर इस तरह से बिल्कुल जो है फल्फी से बिल्कुल मज़ेदार से हमारे जो है ना अभी देखने में कितने टेम्प्टिंग लग रहे हैं ये। और जब हम इसको बनाएँगे खाने के लिए तो फिर मज़ा ही दुबाला हो जाएगा। इसे बस हम स्लो मीडियम फ्लेम पे जो है इसको फ्राई करना है ताकि दाल हमारी प्रॉपर कुक हो जाए। दाल है तो दाल को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, इसीलिए इनको भी थोड़ा फ्राई होने में टाइम लगेगा। अब तकरीबन 10 मिनट मुझे लगे थे। 10 मिनट में ये देखें हमारे ज़बरदस्त जो है परफ़ेक्ट जो है बड़े जो है फ्राई होकर रेडी हो गए थे। अब हम इसको एक जो है डिश में निकाल लेते हैं। ये इस तरह से मैंने डिश में निकाल लिया। अच्छा, मैंने कुछ छोटे साइज़ के बनाए थे और कुछ बड़े साइज़ के बनाए थे। इसको मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखें ये कितने सॉफ्ट फल्फी से और जाली देखें आप इसकी क्या ज़बरदस्त जो है ना जालीदार से हमारे बड़े बनकर तैयार हुए हैं। अब इसको स्टोर करने का तरीका ये है कि इस तरह का आप ज़िप लॉक बैग ले लें या ट्रांसपेरेंट
बॉक्सेस आते हैं एयर टाइट, वो ले लें, उसके अंदर इसी तरह इसको फ़िल करें ठंडा करने के बाद। बिल्कुल जब ये ठंडे हो जाएँ तो आप इस तरह से इसमें ऐड करके और इसको अच्छी तरह से जो है ना एयर टाइट बिल्कुल इसमें जो है इसका ज़िप लगाकर और फिर आप इसको फ्रीज़ कर दें और 1 महीना आप इसको ईज़िली यूज़ कर सकते हैं फ्रीज़र में रखकर। अब हम इसको बनाते हैं, बनाने के लिए मैंने जो है वो नॉर्मल जो टे वाटर होता है वो मैंने 1 लीटर के करीब पानी इसमें बाउल के अंदर ऐड किया है और उसमें जो हमने अपने बड़े बना के रखे थे वो बड़े इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। जितने भी आप अपने जो है ज़रूरत के मुताबिक खाना पसंद करें उसके मुताबिक उतने ही बड़े इसके अंदर ऐड कर दें और उसके साथ ही मैं इसमें थोड़ा-सा फ्रेश हरा धनिया ऐड करूँगी, थोड़ा खुशबू के लिए अच्छा-सा पानी में और बड़े में अच्छी सी खुशबू आएगी इससे और प्रेज़ेंटेबल भी लगते हैं ये। और वो हम इसके ऊपर एक भारी कोई चीज़ रख देंगे, कोई प्लेट ऐसी इसके ऊपर ड्रॉप कर देंगे क्योंकि ये ऊपर फ्लोटिंग करने लगते हैं, तो ये सही से जो है ना फिर वो भीगते नहीं हैं मतलब सही से सॉफ्ट नहीं होते। तो इस तरह से हम भारी कोई प्लेट इसमें दबा के रख देंगे ताकि ये प्रॉपर पानी के अंदर डिप हो जाए। अब इसको हम एक तरफ रखते हैं और एक हम अपनी ग्रीन चटनी बना के रेडी करते हैं, जिसके लिए मैंने धनिया लिया है, पुदीना है, वो लहसुन की कलियाँ हैं, ज़ीरा, हाफ़ इंच अदरक का टुकड़ा और नमक है। इसको हम ग्राइंडर जार में डाल के जो है चटनी बना लेंगे। ये मैंने हरी चटनी रेडी कर ली है और मेरा दही बड़े का स्पेशल मसाले की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे शेयर की है, वो आप चेक कर सकते हैं। इसी तरह इमली और आलू बुखारे की चटनी की रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पे शेयर की है, वो भी आप वहाँ से चेक कर सकते हैं, जो हम यूज़ करेंगे दही बड़े के अंदर। अच्छा, अब इसको बनाने के लिए मैंने जो है ना ये तकरीबन 250 ग्राम यानी 1 पाव के करीब दही लिया है, 1 कप बनता है ये और इसको मैंने अच्छी तरह से जो है ना इसको फेंट लूँगी दही को। अच्छा, अब दही जब फेंटे तो आपको गाढ़ा पता चल जाएगा कितना थिक है ये, तो ये बहुत गाढ़ा था मेरा दही तो मैंने इसमें जो है हाफ़ कप जो है मिल्क ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं और इसको अच्छी तरह से हम जो है ना फेंट लेंगे। फेंटने के बाद मैं इसके अंदर जो है वो हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करूँगी। अच्छा, आप अगर मीठे बड़े बनाना चाहते हैं तो इस नमक की जगह आप इसमें शुगर का यूज़ कीजिएगा। मैं क्योंकि अभी नमकीन बना रही हूँ तो इसीलिए मैं इसमें थोड़ी-सी मैंने सॉल्ट ऐड किया है। अगर आप मीठे पसंद करते हैं तो आप इसमें शुगर ऐड करें। अब हम अपने बड़े देख लेते हैं जो हमने पानी में डिप करके रखे थे, अब ये देखें कितने सॉफ्ट हो गए हैं। बस हमने इसको कुछ नहीं करना, इसी तरह पानी से उठाना है और हाथों की मदद से प्रेस करके इसका पानी सारा निचोड़ लेना है और इसी तरह हम सारे निचोड़ कर एक प्लेट में रख लेंगे। और अब हमें इसको जो है सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए हमने जो दही फेंट के रखा था वो दही ऊपर से ऐड करेंगे इसके अंदर हम। क्रीमी सा हमारा जो है ये दही बन के रेडी हुआ है। अच्छा, अगर आप चाहें दही में थोड़ी क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। जो क्रीम आती है नेस्ले की वो क्रीम ऐड करें, उससे भी बहुत अच्छा दही का फ्लेवर हो जाता है। अब वो हम इसके अंदर दही ऐड करेंगे, उसके साथ ही हम ऊपर से डालेंगे जो हमने अपनी ग्रीन चटनी बनाई थी स्पेशल दही बड़े की, वो इसके ऊपर ऐड करेंगे और ऊपर से हम इसके अंदर इमली और आलू बुखारे की जो मेरी चैनल पर रेसिपी मौजूद है वो चटनी इसके ऊपर ऐड करेंगे और फिर हम इस ऊपर से ऐड करेंगे इसमें दही बड़े का स्पेशल मसाला जो बहुत मज़ेदार चटपटा सा बनाएगी हमारे दही बड़ों को। ये हमारे परफेक्ट दही बड़े फल्फी सॉफ्ट और जालीदार से जो है माश की दाल के बड़े बनकर तैयार हैं। आप भी इसे बनाइए रमज़ानों में और अपनी फैमिली के साथ सर्व कीजिए, इफ्तार में एंजॉय कीजिए और मज़ा आ जाएगा आपको। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। घर का बना हुआ खाइए, हेल्दी रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।